यदि आपको खांसी हो रही है तो मुलेठी चूसिए। यदि आपको जुकाम हो रहा है तो लौंग चूसिए। यदि आपको बलगम बना हुआ है तो काली मिर्च और अदरक के रस का प्रयोग करें। खांसी एक बड़ी आम सी समस्या है जो किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकती है। खांसी आमतौर पर तब होती है जब हम अपने आयुर्वेद के सिद्धांतों को इग्नोर करते हैं, जैसे सर्दी के मौसम में ठंडी चीज़ों का प्रयोग करना। चावल, दही, कढ़ी, गोभी, मटर, मूली, उड़द की दाल, केला, ये ठंडी तासीर की चीज़ें हैं और अगर हम इनको खासकर सर्दी के मौसम में प्रयोग करेंगे, वो भी रात के समय, तो बिल्कुल खांसी, जुकाम, बलगम इस तरह की शिकायतें हमें हो सकती हैं। इसी तरह अगर हम बाहर से आते हैं गर्मी के मौसम में, पसीना आया हुआ है, शरीर एकदम तप रहा है और एकदम आते ही हम फ्रिज का ठंडा पानी पी लें तो वो नुकसान पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा, क्योंकि ऐसे में जबकि पसीना आया हुआ होता है, शरीर का तापमान गर्म होता है, अगर हम एकदम ठंडे पानी या ठंडे जूस या आइसक्रीम ठंडी का प्रयोग करेंगे तो इससे हमारा जो गला है और जो श्वसन तंत्र है उसमें जो झिल्ली होती है, श्लेष्मिक कला होती है, उसमें सूजन आती है और उससे खांसी, जुकाम, बलगम जैसी चीज़ें हो जाती हैं। और अगर समय पर हम इनका निराकरण ना करें तो फिर ये बढ़कर निमोनिया या दमा जैसी स्थिति में भी पहुंच जाती हैं। इसलिए आवश्यक है कि हम आयुर्वेद के मूलभूत सिद्धांतों का पालन करें। बहुत अगर सर्दी है तो ऐसे में ठंडी तासीर की जो चीज़ें हैं उनका प्रयोग ना करें। और अगर खांसी आपको हो भी गई है तो भी हमारी किचन में ऐसे मसाले और जड़ी बूटियां मौजूद हैं जिनमें हम आराम से इन चीज़ों का, इन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। तुलसी, अदरक, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, ये सारी गर्म तासीर की चीज़ें हैं। अगर हम इन चीज़ों का प्रयोग सर्दी के मौसम में या अगर खांसी गर्मी में भी हो गई है तो इनका प्रयोग चाय के रूप में, दूध के रूप में या काढ़े के रूप में करेंगे तो तुरंत हमें आराम शुरू हो जाएगा। हल्दी है, हल्दी न केवल खांसी को दूर करती है, वो सूजन को भी कम करती है और एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल भी है, तो हम हल्दी का दूध पिए। छोटे बच्चे जिनको हम ज़्यादा तेज़ मसालों का प्रयोग नहीं करवा सकते हैं उनके लिए खजूर सर्वोत्तम है। खजूर की तासीर गर्म होती है और उसमें भरपूर पोषण भी होता है, तो छोटे बच्चों के दूध में, विशेषकर सर्दी के मौसम में, हम खजूर लगातार उबालकर वो दूध बच्चों को पिलाएं और उसमें तुलसी और हल्दी तो रहे ही। इसी तरह वासा है, काली मिर्च है, छोटी पीपल है, ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे घरों में मौजूद भी होती हैं और जिनका प्रयोग अगर हम शुरू में ही करें तो हमारी बीमारी बढ़ेगी नहीं और बहुत सस्ते में घर पर ही हमारा खांसी का, बलगम का, जुकाम का इलाज हो जाएगा। इसके साथ ही ये भी आवश्यक है कि हम मौसम को देखें। अगर बारिश का मौसम है तो हमें छाता लेकर निकलना चाहिए ताकि बारिश से ना भीगे और वो प्रॉब्लम हमारे सामने ना आए। अगर हमारे सामने बच्चे सर्दी के मौसम में बगैर पूरे कपड़े पहने भाग रहे हैं, आइसक्रीम खा रहे हैं, इवन हम बड़े भी आमतौर पर हम ऐसी चीज़ें करते हैं, कई बार जानबूझकर करते हैं और कई बार हम सोचते हैं कि नहीं कुछ होने वाला नहीं है। तो इन चीज़ों को जब हम जानबूझकर अपने शरीर की उपेक्षा करते हैं तो ऐसी चीज़ें हमारे सामने आती हैं। तो हमें अपने शरीर का विशेष ध्यान रखना चाहिए, खासकर बदलते हुए मौसम में, क्योंकि बदलते हुए मौसम में शरीर की इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और उसमें कोई भी जीवाणु हमें नुकसान पहुंचा सकता है। आप देखते हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो कितनी ठंड में काम कर रहे हैं तो उनका कुछ नहीं बिगड़ पाता, जबकि दूसरा एक आदमी पूरे कपड़े पहनकर भी उसका शिकार हो जाता है। तो इसकी वजह यही है कि उसने अपने शरीर को सुदृढ़ किया होता है, उसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और वो तभी होगी जब हम आयुर्वेद के मूलभूत का सिद्धांत अपने दैनिक जीवन में करें, अपने खान पान में करें, अपने आहार व्यवहार में करें।
हमारे चैनल आई ऑफ ट्रुथ को सब्सक्राइब कीजिए YouTube पर, इसे फॉलो कीजिए Facebook पर, Instagram पर, Twitter पर और कू पर। हमारे चैनल के बारे में फीडबैक देने के लिए हमें मेल कीजिए ioftruth.6@gmail.com पर।